सूजन कब से आई है? सूजन हो गया ये 15 दिन। ये भी दर्द आता होगा फिर तो ये है? ये वाला ये भी दर्द है। ये और ये रेड कब से हो रहा है पैर? ये दवाई खाया था, ये 4 दिन पहले हुआ है। दवा से हुए जी है ना? जी। तुम्हारी इस उम्र में गठिया कैसे बन गई है तुम्हें? ये सब ये मालूम नहीं था जी। अभी 6 महीने से कुछ 6 महीने पैर में दर्द था। हाँ उसके बाद पैर भी सूज रहे हैं तुम्हारे? जी दिखाना, पैर भी सूज रहे हैं सब। चल कैसे पा रहे तुम? ये सब जॉइंटों में दर्द है ये है? चल कैसे पा रहे थे? चल के ऐसे चल पाते हो? जरा बाहर चला के देखने में। चलो चल इधर से चला, जल्दी जल्दी चलो, आ जाओ। बैठो। अब ठीक लगा?